बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ सुजुकी खैबर 1999 मॉडल है। अच्छी कंडीशन में है गाड़ी। आप इसके इंजन की कंडीशन भी देख सकते हैं, बहुत ही साफ इंजन है। इंजन की कंडीशन बहुत अच्छी है, कोई काम नहीं है इंजन का होने वाला। न्यू बैटरी इंस्टॉल है। फ्रंट की सील भी अच्छी कंडीशन में है। आप डिग्गी की कंडीशन भी देख सकते हैं, अच्छी कंडीशन में है। अंदर से गाड़ी की लुक बहुत प्यारी है, बहुत ही अच्छी तरह मेंटेन है। डैशबोर्ड और सीट वगैरह आप देख सकते हैं। ये गाड़ी है जी 1999 मॉडल, 1990 की रजिस्टर्ड है। और लाहौर की रजिस्ट्रेशन है इसकी। लाइफ टाइम टोकन टैक्स पेड है। कंप्यूटराइज नंबर लगा हुआ है। स्मार्ट कार्ड बना हुआ है। सस्पेंशन बिल्कुल ओके है। गाड़ी की लोकेशन जो है वो मुल्तान की है और डिमांड इसकी 2,20,000 रुपये है। ओनर का फ़ोन नंबर है 030601624448। आप इस नंबर पर रब्ता करके मज़ीद मालूमात ले सकते हैं।